एक फैक्ट ऐसा भी छी आखिर क्यों आते हैं? हाँ, वही छींक जो हमें कभी भी आ जाता है। तो क्या आपको भी आसमान या सूरज को देखने से छींक आता है? तो चलिए मैं बताता हूँ इसके पीछे एक गजब सा साइंस है। इस कंडीशन को फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स कहते हैं। असल में जब हम कम रोशनी वाले जगह पर रहते हैं और सीधा जब हम रोशनी में जाते हैं और जब हमारे आंखों में धूप पड़ता है तब हमें छींक आ जाता है। और ये डस्ट, पॉल्यूशन और जम्स की वजह से भी हो सकती है। और हमारे दिमाग को ऐसा लगता है कि हमारे नाक के अंदर अचानक से कोई ऐसे डस्ट पार्टिकल चले गए, इसीलिए उसे निकालने के लिए हमारे फेफड़े उसे जल्दी से प्रेशर के साथ बाहर निकाल देते हैं। और इसीलिए धूप या आसमान की तरफ देखने समय छींक आता है। और जब आप छींकते हैं तो इसका डिस्टेंस कम से कम 27 फीट तक भी जा सकता है। और इसी वजह से हमारा दिमाग काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और ये कोई बीमारी नहीं है।